हाय फ्रेंड्स, हम हैं टीम जगो और आज हम देखेंगे इंस्टेंट हीटिंग टैप। ये रहा इंस्टेंट हीटिंग टैप। इंस्टेंट हीटिंग टैप यानी कि इनबिल्ट ही इसमें हीटर आता है। जैसे ही वाटर का फ्लो चालू होता है तो ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है हीटिंग होना और डायरेक्ट ही गर्म पानी हमें मिलता है। जैसे कि ये वॉल माउंटेड नहीं है, सिंक पे ही माउंट होता है, सरफेस माउंट है, वॉल पे माउंट नहीं होता है। देखते किस तरह का प्रोडक्ट आता है और किस तरह का वो वर्क करता है, मैं आपको थोड़ा डिटेल से बताऊंगा। ये है यूज़र मैन्युअल जिसमें सारी डिटेल लिखी हुई है। ये है ऊपर का नोज, बस इतना तीन यूजर मैनुअल है। ये हीटिंग टैप का मेन यूनिट है और ये टॉप पार्ट है टैप का। जैसे कि हाँ, स्टील का है, स्टेनलेस स्टील का ये पार्ट है, ऊपर की ओर फिक्स होगा। ये पैकिंग काफ़ी अच्छा है। ये तो आई थिंक पता नहीं एक्चुअल में क्या है। अच्छा ओके, ये हाँ, ये ऐसे ही पैकिंग के साथ आता है। ये रबर का रिंग है। जैसे कि ये रिंग खराब होता है तो इसके लिए रिप्लेसमेंट के लिए दो रिंग यहाँ पे आता है, ये एक्स्ट्रा रिंग आता है साथ में। हाँ, तो इसको मैंने खोल के देखा है तो किस तरह से वर्क करता है उसका सिस्टम। ये मैंने ओपन पूरा किया था यहाँ से। ये अंदर का पार्ट है। ये पार्ट है, जैसे कि अगर पानी का प्रेशर कम है, इसमें इस तरह का एक सिस्टम आता है कि जैसे पानी का प्रेशर मिलता है तो ये दो कनेक्टर है, कनेक्ट होता है और फिर हीट होना चालू होता है। तो क्या रहेगा कि प्रेशर अगर कम रहता है तो ये कनेक्ट अपने आप नहीं हो सकता है। तो ये कनेक्टर जो है उसको थोड़ा ओपन करके मोड़ना रहता है, जैसे कि हल्के प्रेशर पे भी कनेक्ट हो जाए और हीटिंग करना चालू हो जाए। और ये यूज़र मैनुअल में भी डिटेल से लिखा हुआ है, आप अगर देख सकते हैं यूज़र मैनुअल तो यूज़र मैनुअल देख। ये रहेगा उसका टॉप। इसमें हम एक साइड हीटिंग का है, एक साइड नॉर्मल वाटर यूज़ करना है। अगर हमें तो नॉर्मल भी यूज़ कर सकते हैं। जिस साइड चलाएंगे वो साइड से, अगर हीट साइड हम इसको मोड़ते हैं तो हीट होगा। जैसे कि ये हीट साइड है और ये कूल साइड है। यहाँ पे डिस्प्ले रहती है कि कितना टेम्परेचर अभी है। ये अंदर हीटर आता है और ये है टेस्ट किया हुआ भी है, चाइना से ही है, चाइना का प्रोडक्ट है। और ऐसा नहीं कि चाइना का प्रोडक्ट है तो खराब है। मैं ऐसा नहीं मानता कि चाइना का प्रोडक्ट खराब आता है। जैसे कि चाइना में हर क्वालिटी की प्रोडक्ट बनती है, अच्छी दाम या तो अच्छी कॉस्ट पे खरीदते हैं तो वो अच्छा क्वालिटी आता है। जैसे कि उसको ही ऐसा बनाना है कि कस्टमर क्या रिक्वायर करते हैं। अच्छी क्वालिटी रिक्वायर करते हैं तो अच्छी क्वालिटी बना के देते हैं, लो क्वालिटी रिक्वायर करते हैं तो लो क्वालिटी बना के देते हैं। और यहाँ पे ये माउंट होता है और माउंट होने के बाद भी फ्लेक्सिबल रहता है। जैसे कि आप देख पाए, जैसे ही सेट करना है हम, ये मैं भी फिट नहीं कर रहा हूँ, पर ये एडजस्टेबल रहता है। 3000 वाट का कनेक्शन चाहिए, यानी कि नॉर्मल प्लग पे ये नहीं चलेगा। और हाँ, क्या दूसरी हाँ, ये बाकी तो ये सब प्लम्बिंग का काम है। अगर यूज़र मैनुअल में आप देखोगे तो भी आप अपने आप भी कर सकते हो, या तो प्लम्बर मिलता है तो बेस्ट है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। और मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कहाँ पे भी कचरा डस्टबिन में ही डालें, ट्रैफिक नियमों का पालन करें, हेलमेट पहने और स्वच्छ भारत में अपना योगदान दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो शेयर और लाइक ज़रूर कीजिए।